हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत बढ़िया से हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम आए हैं हिमाचल में अपने घर। तो घर में तो आपको पता है कुछ ना कुछ काम चला रहता है। तो आज हम काटने लगे हैं बूटी, जो कि जंगली बूटी होती है, बहुत बढ़ जाती है। तो ये है दोस्तों मेरे हाथ में दराटी सरिये वाली। तो इससे ही हम बूटी काटेंगे। एक दराटी छोटी भी होती है दोस्तों, ये बूटी काटने के लिए होती है। तो चलिए दोस्तों आपको भी दिखाते हैं बूटी काटते हुए और खेतों की सफाई करते हैं थोड़ी सी। तो हमने सोचा ब्लॉग भी बना ले, काफ़ी टाइम हो गया था मैंने ब्लॉग नहीं बनाया था। तो चलिए दोस्तों दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों ऐसे ही साफ़ सफाई करनी चाहिए सभी को अपने घर के आसपास, घर में। क्योंकि आजकल हमारे इधर तो बूटी बहुत बड़ी बड़ी हो जाती है। तो इसको थोड़ा काटते रहें समय समय पर। तो बिच्छू, सांप वगैरह कुछ भी ऐसी जानवर जो हैं घर में नहीं आते, नहीं तो इनका बहुत डर रहता है। तो आसपास सभी जगह सफाई रहनी चाहिए। तो हम भी इसीलिए थोड़ा साफ़ सफाई कर रहे थे आज। तो दोस्तों हमने फाइनली सारा काम ख़त्म कर दिया है, बूटी वगैरह सब साफ़ कर दी है। और हम जल्दी से अभी नहाएंगे और नहा धोकर जाएंगे मार्केट। क्योंकि हमने करवाने थे अपने एक्टिवा के टायर चेंज, मैंने काफ़ी दिनों से सोच रखा था। तो आज हम जाएंगे मार्केट और करवाएंगे आपकी एक्टिवा के टायर चेंज। चलिए दोस्तों। तो दोस्तों चलते हैं, अभी एक्टिवा अभी सूख चुकी है और जल्दी से चलते हैं मार्केट और इसके करवाने हैं आज टायर चेंज हमने। तो मिलते हैं आपको रास्ते में दोस्तों।
तो अभी हम चलते हैं घर की तरफ दोस्तों, क्योंकि हमने थोड़ी देर रुके थे छाँव में और अब हम चल पड़े हैं घर के लिए। तो चलते हैं दोस्तों, और काफ़ी देर हो गई है। तो दोस्तों आपको पक्षियों की आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी, देखिए सुनिए। और ये सारे चील के पेड़ हैं यहाँ पे, बहुत अच्छे लगते हैं। तो दोस्तों देखिए मुझे कि ये व्यू बहुत अच्छा लग रहा था, तो मैंने यहाँ पे भी थोड़ा सा कैप्चर कर लिया है व्यू कैमरे में। देख सकते हैं आप कितना सुंदर लग रहा है।